हेलो फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत ही नई रेसिपी है जो सर्दियों में नहीं खाने का मन करता है। देखिए इतनी सर्दियाँ, इतनी कोहरा पड़ी हुई है कि देखने को भी मन नहीं करता है। इतनी सर्दी के कारण वीडियो बनाने का मन नहीं करता है। तो बताइए कि तो वीडियो बनाना ज़रूरी है, अपलोड भी करना है। तो इसके बाद मैं आ रही हूँ कि वीडियो चलिए बनाने के लिए। तो ये कैसे बनाई गई है। तो सर्दी पड़ने के कारण हर कोई भी किसी को भी मन करता है कि खाने के लिए। फिर मूली इस ऐसा है कि अगर खाया जाए तो फिर डर भी लगता है कि सर्दी खांसी हो जाती है। तो इसको मूली को आज मैं आप लोग से शेयर कर रही हूँ, नई रेसिपी है। तो मूली को इस तरह से काट लीजिए। काटने के बाद जैसे कि अगर मन करे तो गोल को मतलब लंबी लंबी भी मतलब काट कर बनाने में बहुत अच्छी लगती है, गोला भी बना सकते हैं। तो मैं लंबी की काट कर के बना रही हूँ। तो आज मैं आप लोग से सोची कि शेयर करूँ। तो पहले तो मैं रेसिपी दे चुकी थी, तो मतलब फिर भी मूली को आने के कारण मैं सोची कि इस बार भी शेयर करूं आपसे। तो इसको सरसों के तेल में ही बनाया जाएगा। इसमें हींग डाल दीजिए। हींग डालने के बाद इसमें सभी मूली को इसमें डालकर कुछ देरी तक के लिए, जब तक वो गोल्डन फ्राई ना हो जाए तब तक इसको फ्राई करना है। जब फ्राई हो जाएगी तभी जाकर इसको अच्छी लगेगी। इसको कच्चा बनाएंगे तो अच्छी नहीं लगेगी। जितना तक हो सके इसको गोल्डन फ्राई तक इसको फ्राई करना है। तो इस तरह से देखिए फ्राई करती हूँ मैं। और देखिए कितना फ्राई अच्छी हो गई है। इसमें और भी मैं फ्राई थोड़ा सा कर दे रही हूँ। अगर इसमें थोड़ा सा तेल अगर आपको ज़्यादा हो गया है तो इसको तेल निकाल भी सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा तेल हो जाएगी, तेल इधर उधर नुकसान भी होगी। तो इसको तेल इसमें से थोड़ा सा इसमें मतलब जगह खाली करके तेल पूरा निकाल लीजिए। तो मैं इसको तेल निकाल ले रही हूँ। तो दोस्तों आप लोग को मेरी वीडियो कैसी लगती है? अगर अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोग मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देखते हैं तो इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मुझे खुशी होगी। जो सब्जियां में मसाला पड़ती है तो वही मसाला है। और सभी मसाला, गरम मसाला, धनिया, मिर्ची, सभी मसाला को इसमें डालने के बाद स्वाद अनुसार नमक डालिए। नमक डालने के बाद इसको इस तरह से चलाते हुए बनकर तैयार हो गई है। तो मूली जो है सर्दियों में अगर इस तरह से बनाकर खाएंगे तो बहुत ही मतलब नुकसान भी नहीं करेगी और बहुत टेस्टी स्वादिष्ट बनती है। इसको स्टोर भी करके रख सकते हैं और इसको 2 दिन 3 दिन तक भी खा सकते हैं। तो दोस्तों तो आप लोग बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगती है। अगर अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और तो इस तरह से मूली का अचार मैं बनाकर आज ट्राई की हूँ और आप लोग भी इस तरह से ट्राई कीजिए, ज़रूर खाइए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि किस तरह से बना हुआ है। फिर मिलूँगी अगले वीडियो में और फिर इस तरह से मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लगी है। तो